मेरा नाम अमर है। मैं काफ़ी दिनों से थोड़ा परेशान चल रहा था छींक वगैरह आने की वजह से। ये मुझे काफ़ी 5-6 सालों से ये प्रॉब्लम आ रही थी। मैं डॉक्टर साहब के पास आया। वैसे तो मैं बहुत डॉक्टर के पास गया था, बट मुझे समझ में नहीं आया। बट यहाँ पे मैंने सोचा कि होम्योपैथिक क्लिनिक से थोड़ा सा इलाज इसका कराया जाए। तो मैं डॉक्टर साहब से मिला यहाँ पे। तो यहाँ पे जब आया तो अच्छा लगा। यहाँ पे आके उन्होंने मुझे ये दवाई दी जिसको मैं रेगुलर इसको खा रहा हूँ। डॉक्टर साहब ने काफ़ी अच्छा शेड्यूल मेंटेन करा था, मैंने भी कराया है और लगभग 1.5 महीनों से मैं खा रहा हूँ। काफ़ी अच्छा रिजल्ट मुझे देखने को मिल रहा है। छींकें थोड़ी सी कम हुई मेरी, अब अभी खा ही रहा हूँ मैं। अब देखते हैं क्या छींकों में सर किस किस चीज़ से छींक आती है आपको? छींक से जैसे मुझे छींक आती है परफ्यूम वगैरह से, या कभी कोई टेस्ट वगैरह हो जाता था उससे छींक ठंडी आती हवा है। से? ठंडी हवा वगैरह से, या कभी सर्दी वगैरह ज़्यादा मतलब ठंड वगैरह लग जाती थी तो उससे हो जाता था। आपको अच्छा आराम मिला है सर? अभी अभी मुझे अच्छा लग रहा है काफ़ी, और मुझे लग रहा है कि 1 आध 1.5 महीने में पूरा इम्प्रूवमेंट हो गया।